सिंह मैकुलम। ऐसे ही कुछ फनी साउंड इफेक्ट्स आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूं, जो बीबी की बाइंस, राउंड टू हेल, आशीष चंचलानी एंड ये सभी पॉपुलर क्रिएटर्स अपने वीडियोस में यूज करते हैं। अभी मैं इन सभी साउंड इफेक्ट्स को प्ले करने वाला हूं एंड हर साउंड इफेक्ट्स प्ले होने के वक्त स्क्रीन पे उसका नेम शो होगा। सिंपली आपको जो साउंड इफेक्ट चाहिए उसका नेम आपको नोट करके रखना है। नेम नोट करना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे आपको दो फायदे होने वाले हैं। पहला, आप यहाँ से इजीली उस साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर पाओगे एंड दूसरा, आप वीडियो एडिटिंग करते समय इन साउंड इफेक्ट्स को अपने डिवाइस में इजीली फाइंड कर पाओगे। इससे आपका बहुत टाइम बचेगा, वरना 500,000 जितने भी आपके डिवाइस में म्यूजिक है उनमें से एक साउंड इफेक्ट्स को फाइंड करना आपके लिए बहुत मुश्किल होगा और टाइम भी बहुत लॉस होने वाला है। तो चलिए अभी इन सभी बातों को साइड में रखते हैं। डाउनलोड के बारे में आपको आगे बताऊंगा, अभी साउंड इफेक्ट्स को प्ले करते हैं। Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh yeah! Chana na na chana ga pa da pa da pa da pa ga pa da sa ga pa da pa da pa da. तो भाई लोग, इस वीडियो में मैंने टोटल 35 साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड करा है। बाकी जितने भी फनी साउंड क्लिप रह गई है वो आपको इसके नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। इन साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, फिर वहाँ पे डाउनलोड साउंड इफेक्ट्स करके एक लिंक मिलेगा। सिंपली आपको उस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस वीडियो पे क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पे एक नई वीडियो ओपन हो जाएगी। अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सभी साउंड इफेक्ट्स का डाउनलोड लिंक दे रखा है। आप इसके डिस्क्रिप्शन में जाके यहाँ से हर एक साउंड क्लिप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना और ऐसे YouTube वीडियो के लिए कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड म्यूजिक, साउंड इफेक्ट्स, वीडियो फुटेज या फिर और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए यहाँ पे क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी इस वीडियो में आपको वीडियो एडिटिंग में यूज होने वाली सभी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं।